आखिर दोस्तों आज इस परिवार के सभी सदस्यों में से कौन जीतेगा ये 5-5 महंगे आईफोन। दरअसल दोस्तों आज ये परिवार के सभी सदस्य इस गेम को खेल रहे हैं, जिसमें कि इन्हें इन 2 लाइनों से जमे हुए बॉक्सों पर चलते हुए इन आईफोन तक पहुंचना है। लेकिन ये इतना भी सरल नहीं है, क्योंकि हर कदम पर रखे हुए 2 बॉक्सों में से कोई एक बॉक्स नीचे से फटा हुआ, और जैसे ही कोई भी सदस्य उस बॉक्स पर पैर रखेगा वो इस गेम से आउट हो जाएगा। तो सबसे पहले ये लड़की इस गेम को खेलने के लिए आती है, लेकिन ये तो पहले ही कदम पर आउट हो जाती है। और फिर ये बूढ़े अंकल इस गेम को खेलने के लिए आते हैं, लेकिन ये भी कुछ ही कदम पर जाकर फेल हो जाते हैं। और फिर ये आंटी जी भी इसे पार नहीं कर पाती। तो दोस्तों अब इन परिवार के सदस्यों में से कौन जीतेगा ये 5 आईफोन। तो चलिए दोस्तों आपको भी दिखाता हूँ, लेकिन उससे देखने से पहले जो भी बंदा राजा राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करेगा, जरूर से 24 घंटे के अंदर एक अच्छी खबर मिलेगी। और अगर आपको यकीन ना हो तो ट्राई करके भी देख लेना। और फिर दोस्तों लास्ट में तो एकदम बवाली हो जाता है, लड़का लास्ट स्टेज पर आकर इस गेम से आउट हो जाता है, कोई भी सदस्य इन आईफोन को नहीं जीत पाता।